हे गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme Buds Wireless 2 का डिटेल रिव्यू। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आप इस ब्लूटूथ को खरीदते हैं तो आपको क्या क्या चीज़ें फेस करनी पड़ सकती है और क्या क्या इसमें आपको अच्छे फीचर्स मिल सकते हैं। गाइस, मैंने यूट्यूब पर बहुत सी वीडियोस देखी है और मैंने इसको जब मंगवाया, मैंने बाय किया, तब मुझे भी सेम प्रॉब्लम देखने के लिए मिली है, जो कि है इसकी साउंड प्रॉब्लम। जब भी हम यूट्यूब पर कोई भी वीडियोस देख रहे होते हैं तो जो वीडियो का साउंड होता है वो कहीं और होता है और जो ब्लूटूथ का साउंड होता है वो कहीं और होता है। मतलब कि साउंड हमें एक्यूरेट टाइम पर देखने के लिए नहीं मिलता है, काफ़ी जल्दी हमको साउंड देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम इस प्रॉब्लम को भी फिक्स करेंगे कि आपको कैसे इसको फिक्स करना है और कैसे ये ढंग तरीके से वर्क करेगा। तो गाइस, बने रहिए वीडियो में। वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलते रहे। अब गाइस, होता क्या है कि जब भी हम इसको मंगवाते हैं, जैसे कि मैंने मंगवाया है, मंगवाने के बाद में मैंने इसको अपने फ़ोन से कनेक्ट किया। जैसे ही मैंने फ़ोन से कनेक्ट किया, मैंने जब साउंड सुना इसका तो साउंड मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, लेकिन जो इसकी साउंड आने का जो टाइम है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा लेट लगा। जैसे ही मान लो कि मैं इंस्टाग्राम या फिर कहीं पर भी यूट्यूब वगैरह पर वीडियोस देख रहा हूँ तो जो वीडियो का साउंड होता है वो कहीं और होता है और जो ब्लूटूथ का साउंड होता है वो कहीं और होता है। मतलब कि जो ब्लूटूथ में जो साउंड होता है वो हमको पहले ही देखने के लिए मिल जाता है। तो गाइस, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सोल्व करेंगे वो आपको बता देता हूँ। आपको इसके अंदर Realme Link ऐप का कनेक्शन देखने को मिलता है। मतलब कि आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं Realme Link एप्लीकेशन के जरिए। तो आपको सिंपली करना क्या है कि Realme Link जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में इसको आपको उसमें पेयर करना है। आज सुबह ही इस प्रोडक्ट का जो है अपडेट वो सबको मिल चुका है। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जैसे ही आप Realme Link एप्लीकेशन पर जाओगे, जाने के बाद में आपको सिंपली इसको अपडेट करना है। आप जैसे ही ओपन करोगे वहां पर आपको एक अपडेट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जो अपडेट का ऑप्शन मिलता है उसको आपको लेटर नहीं करना है। यानी कि आपको ऐसा नहीं है कि यार अभी टाइम नहीं है, मैं बाद में इसको अपडेट कर लूंगा, ऐसा नहीं है। जैसे ही आपको वो पॉपअप मिलता है आपको सिंपली उसी टाइम इसको अपडेट कर लेना है। अगर आप उसी टाइम इसको अपडेट कर लेते हो तो गाइस, जो आपका फीचर है, जो इसके अंदर जो प्रॉब्लम हो रही है, जो साउंड की प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल फिक्स हो जाएगी और जो भी इसके अंदर कुछ भी दिक्कत हो सब कुछ फिक्स हो जाएगी उस अपडेट के जरिए। अब मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप उस टाइम उस अपडेट को नहीं करते हो, इंस्टॉल नहीं करते हो, सोचते हो कि बाद में कर लूंगा, तो गाइस आप सबसे बड़ी गलती कर दोगे, क्योंकि बाद में आपको कोई भी ऐसा ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा जिससे कि आप अपडेट कर पाओगे। मतलब कि वापस से Realme Buds Wireless 2 को अपडेट कर पाओगे। आपको जैसा वो चल रहा है वैसा ही चलाना पड़ेगा अगर आप बाद की सोचकर उसको अपडेट नहीं करते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप उसी टाइम इसको अपडेट कर लीजिए। अगर आप अपडेट नहीं करते हैं तो आपको बाद में कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा जिसके जरिए आप उसको अपडेट कर पाओगे। मतलब कि जैसा है वैसा ही आपको सुनना पड़ेगा। तो मेक श्योर कि आप समझ चुके होंगे कि आपको उसी टाइम इसको अपडेट कर लेना है। तो गाइस, ये जो प्रॉब्लम थी वो बिल्कुल सोल्व हो चुकी है। मेरे में अभी तक तो कोई भी दिक्कत नहीं है। अपडेट से पहले दिक्कत थी कि मुझे साउंड थोड़ा जल्दी सुनाई दे रहा था, लेकिन अब कोई भी दिक्कत नहीं है। गेम प्ले वीडियो गजब की आ रही है, साउंड गजब के हैं, ऑडियो वीडियो सब कुछ आपको गजब देखने के लिए मिल जाएगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ये थी जो प्रॉब्लम थी वो अब मैंने सोल्व कर दी है। मैं आपको लाइव बता देता, लेकिन क्या हुआ था कि जब मैं अपडेट किया था तो मेरे पास में सेकेंडरी फ़ोन था नहीं, तो मैं उसको लाइव दिखा नहीं पाया आपके पास में। फिर भी मैं एक छोटी सी क्लिप आपको दिखा देता हूँ जिसके जरिए आप समझ जाओगे कि कैसे इसका अपडेट आएगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी से, साउंड के बारे में सब कुछ हम बात कर लेते हैं। तो गाइस, जो इसकी ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी गजब देखने के लिए मिली है। मतलब कि जो Realme Buds Wireless है उससे भी मुझे अच्छी इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो देखने के लिए मिली है। जो Realme Buds जो इससे पहले आई थी उससे भी गजब साउंड क्वालिटी है और उससे गजब इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी है। इसके अंदर आपको जो वायर क्वालिटी है वो भी गजब मिल जाती है। जो इसके और दूसरी जो बिल्ड है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। जो बड्स है वो भी आपको काफ़ी गजब क्वालिटी वाले देखने के लिए मिल जाते हैं। साउंड क्वालिटी के साथ साथ में सब कुछ आपको गजब मिलेगा। इसमें जो आपको मैग्नेटिक लॉक मिलता है वो भी काफ़ी बढ़िया देखने के लिए मिल जाता है, अच्छी तरीके से वर्क करता है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल लूज सा मैग्नेटिक मिलता है, काफ़ी हार्ड मैग्नेट मिलता है, काफ़ी अच्छा मिलता है। और गाइस, जो इसका ऑन ऑफ सिस्टम है आपको पता है कि यहीं से ये ऑन होता है, यहीं से ऑफ होता है। जो इसका ऑन ऑफ सिस्टम है वो भी काफ़ी गजब है। मतलब कि फास्टली तरीके से वो कनेक्ट हो जाता है और डिस्कनेक्ट अगर आप करना है तो फास्टली तरीके से हो जाता है। मतलब कि जो पेयरिंग स्पीड है, डिस्कनेक्ट है, कनेक्ट है, वो स्पीड आपको काफ़ी फास्ट देखने के लिए मिल जाती है। अब गाइस, एक ब्लूटूथ में हमको यही चाहिए होता है कि फटाफट से हम इसमें काम कर सके और काफ़ी जल्दी से वो वर्क कर सके। तो बिल्ड क्वालिटी ओवरऑल काफ़ी अच्छी है। साउंड क्वालिटी के बारे में मैं आपको अब बता देता हूँ कि साउंड क्वालिटी कैसे मिलेगी। तो गाइस, इसमें आपको पता है कि इसमें आपको नॉइस कैंसिलेशन फीचर मिलता है। तो आपको नॉइस के लिए इसमें 3 फीचर्स मिलते हैं, जो कि है ANC मोड, दूसरा है आपको ट्रांसपेरेंसी मोड और तीसरा है नॉर्मल मोड। जब आप इसको ANC मोड में डालोगे, अब आप ये पूछोगे कि भाई हमको कैसे इसको मतलब कि इसको
चेंज करना है ANC में, ट्रांसपेरेंसी में इसको, तो गाइस आपको सिंपली जो Realme लिंक ऐप है वो डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद में आपको इसको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद में आपको वहां पर सारा फीचर समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो नॉइज कैंसिलेशन ऑन करोगे तो जो आपके कान है ना वो बिल्कुल एकदम से पेक हो जाएंगे। मान लो कि आपने इसको लगा रखा है तो आपके जो कान है वो एकदम से पेक हो जाएंगे। अगर आप रूम में बैठे हैं, फैन चल रहा है, तो आपको फैन की भी आवाज़ नहीं आएगी। मतलब कि जो नॉइस कैंसिलेशन है काफ़ी गजब है। उसमें साउंड आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। जो कॉलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी मिलेगी। मैंने कॉल पे भी चेक किया है, जो अगले वाले बंदे की जो आवाज़ आती है, मेरी जो आवाज़ आती है बिल्कुल क्लियर आती है। मैंने रूम में बैठ के किसी को फ्रेंड को कॉल किया था, मुझे साउंड में काफ़ी गजब का एक्सपीरियंस देखने के लिए मिला है। काफ़ी वॉइस काफ़ी गजब की मिली है। नेक्स्ट बात करते हैं, आपको ट्रांसपेरेंसी मोड के अंदर थोड़ा बहुत नॉइस मिलेगा। जो नॉर्मल मोड है उसमें भी आपको नॉइस मिलेगा, लेकिन जो ANC मोड है उसमें आपको बिल्कुल भी नॉइस नहीं मिलेगा। काफ़ी शानदार ANC मोड यहाँ पर आपको वर्क करने के लिए मिल जाएगा। अब गाइस नेक्स्ट बात करते हैं साउंड की। तो साउंड में भी आपको 3 ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जो कि है बेस बूस्ट प्लस, और दूसरा है इसमें आपको एक ब्राइट मिलता है, एक आपको इसमें डायनेमिक देखने के लिए मिलता है। तो उसमें भी जो साउंड है वो अलग अलग आपको देखने को मिलते हैं। जैसा आपको जो पसंद हो वो आप इसमें चूज कर सकते हैं। साउंड काफ़ी गजब इसके आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। और आपको पता है इसमें आपको गेम मोड भी देखने के लिए मिलता है, जो कि है लो लेटेंसी मोड, सुपर लो लेटेंसी मोड 88 ms की। तो वो भी आपको काफ़ी गजब मिल जाता है। मैंने इसमें 7 से 8 गेम प्ले ऑन किए थे, खेले थे, तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। जो अपने जो गन फायर करते हैं या फिर हम जो PUBG के अंदर चलते हैं, जो भी एक्टिविटी हम करते हैं, उसकी जो साउंड है वो एक्यूरेट टाइम पर हमको देखने के लिए मिल जाती है। गाइस ओवरऑल जो इसका साउंड एक्सपीरियंस है सब कुछ इसमें बढ़िया मिला है। बस एक दिक्कत थी जो कि साउंड लेट आने की थी, वो फिक्स हो चुकी है अपडेट के बाद में। मतलब कि अब इस टाइम में जो इसका जो एक्सपीरियंस है काफ़ी गजब आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर बैटरी बैकअप की बात कर लेते हैं तो गाइस मैंने कल इसको 3 बजे डिलीवर्ड हुआ था मेरे पास में, 3 बजे मैंने लिया था। जैसे ही लिया मैंने इसकी अनबॉक्सिंग करी। अनबॉक्सिंग करने के बाद में आप देख सकते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो भी मैंने अब पब्लिश कर दी है अपने चैनल पर, आपने नहीं देखी तो देख सकते हैं गाइस। जैसे ही मैंने अनबॉक्सिंग की उसके बाद में मैंने इसको सुनना, मतलब कि सॉन्ग सुने, कॉल सुना, मतलब कि गेम प्ले वीडियो मैंने देखा, सब कुछ मैंने इसमें किया। 7 से 8 गेम प्ले मैंने किया, फिर भी अभी इसका जो परसेंटेज है वो है 40%। मतलब कि 60% में कोई आया था आगे से, जब मिला था तो 60% था, और अभी भी ये 40% चार्ज है। मतलब कि मैंने इतने गेम प्ले खेल लिए, इतने साउंड सुन लिए, कॉलिंग पे बात कर ली, सब कुछ कर लिया, फिर भी जो डिस्चार्ज हुआ ओनली फॉर 20% डिस्चार्ज हुआ है। यानी कि इसमें आपको 22 घंटे का बैकअप मिलता है, लेकिन वो डिपेंड करता है आप कैसे इसको यूज़ करते हैं। मुझे काफ़ी बढ़िया इसका बैकअप मिला है। 7 से 8 गेम प्ले हो गए, कॉलिंग भी हो गया। अभी टाइम हो रहा है 11 बजे समथिंग, 10-11 बज रहे होंगे, तो मैंने अभी के टाइम इसको चार्ज नहीं किया है। कल 3 बजे से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, अभी 10-11 बज रहे हैं, तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है। आराम से बैटरी भी आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पर देखने मिल जाएगी। और इस फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। आपको बताया आप 10 मिनट में इसको चार्ज करोगे तो 12 घंटे का बैकअप आपको दे देगा। ओवरऑल जो ब्लूटूथ है मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है। बड्स से लेकर जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है, साउंड क्वालिटी है, सब कुछ मिलेगी। अपडेट करिए, अपडेट के बाद में आपको जो इसके जो भी इश्यू थे इसमें सब कुछ सॉल्व हो जाएंगे। आई होप आप सब कुछ डिटेल वगैरह समझ चुके होंगे। अगर आप इसकी गेम प्ले वीडियो देखना चाहते हैं PUBG रिलेटेड की, आप कैसे उसमें एक्सपीरियंस मिलेगा, तो गाइस आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपके लिए एक वीडियो रिकॉर्ड करूंगा जिसमें मैं आपको बता दूंगा कि गेम प्ले आपको कैसा देखने को मिलता है। मेरे हिसाब से 2000 की प्राइस में मिला है। फर्स्ट सेल में ये 2000 का मिला था, तो 2000 की प्राइस में काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है। गेम प्ले भी काफ़ी गजब हो जाता है, साउंड भी काफ़ी गजब है, बिल्ड भी काफ़ी गजब है, बैटरी भी काफ़ी गजब है। मतलब कि ओवरऑल जो प्रोडक्ट है काफ़ी गजब है। जो Realme Buds 1 था जो जस्ट इसके पहले आया था, वो 1800 की प्राइस में है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा वो कम क्यों नहीं हो रहा। उसकी जो प्राइस है वो हमेशा से 1700-1800 रहती है, लेकिन ये उससे काफ़ी ज़्यादा बढ़कर है, लेकिन उसकी प्राइस सिमिलर से देखने के लिए मिली है। वो 1700-1800 का आता है, और जो इसकी लॉन्च प्राइस थी वो 1999 थी, यानी कि 2000 थी। 300 रुपये से भी कम की प्राइस थी। लेकिन अभी अगर उसकी प्राइस कम होती है तो वो भी काफ़ी बढ़िया है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इन दोनों ब्लूटूथ के अंदर कंपेरिजन वीडियो बनाऊँ तो गाइस वो भी मेरे पास अवेलेबल है। मैं इसको जो Realme Buds 1 था मैं उसको पर्सनली यूज़ करता हूँ अपने सारे कामों के लिए, वो भी काफ़ी बढ़िया है। ये मैंने सेकेंड मंगवाया है Realme Buds Wireless 2। दोनों में अगर आपको कंपेरिजन वीडियो चाहिए तो गाइस आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको वो भी लाकर दे दूंगा। तो गाइस ये थी एक छोटी सी वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और गाइस लास्ट बात, अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे पता है कि बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर आपको ये देखने के लिए मिल रहा है कि इसमें साउंड इश्यू आ रहा है। बहुत सारे लोग भी आपको बोलेंगे कि इसमें साउंड इश्यू है। अगर आप फ्लिपकार्ट पर जाएंगे तो वहां पर भी आपको इसके रिव्यू में मिल जाएगा कि इसमें साउंड इश्यू है। लेकिन गाइस मैं मानता हूँ इसमें साउंड इश्यू है, मेरे को भी देखने के लिए मिला है।
मैं इसको वापस रिटर्न करने वाला था, लेकिन मुझे ही मॉर्निंग में ही इसका अपडेट मिल गया था। जैसे मैंने इसको अपडेट किया तो भी सारे जो भी दिक्कतें थी सब कुछ फिक्स हो चुकी है, जो भी प्रॉब्लम साउंड में आ रही थी वो भी फिक्स हो चुकी है। अब इस ब्लूटूथ में कोई भी दिक्कत नहीं है, आप इसको बेझिझक खरीद सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। 2000 के प्राइस में काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है, और मे भी शायद इसकी अभी जो प्राइस है वो ज़्यादा हो चुकी होगी। वो फर्स्ट सेल के लिए ही थी 1999, लेकिन अभी इसकी जो प्राइस है वो थोड़ी ज़्यादा हो गई होगी। 2300 रुपये समथिंग इसकी प्राइस है, 2300-2400 रुपये समथिंग इसकी प्राइस है। तो ऐसे आप खरीद सकते हैं, काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है, फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, सब कुछ इसके अंदर आपको बढ़िया देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस ये थी एक छोटी सी वीडियो, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल की घंटी प्रेस करना, ताकि इसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।